अरे भगवान, ये पागल लड़की अपने फोन के पीछे कोको कोला के बोतल को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़का और लड़की कोको कोला के बोतल के ऊपर बैठे हैं। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के पीछे मिट को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की मीट को आरी से काट रही है। मतलब औसम यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के पीछे 3-4 स्ट्रॉबेरी को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन उसको देखने से पहले, ये वीडियो अगर खूबसूरत लड़कियों का होता था तो आप लोग भर भर के लाइक और सब्सक्राइब करते थे। तो आज देखते हैं अपने प्यारी माँ के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब कौन करता है। और जाते जाते कमेंट में 3 बार यह इमोजी सेंड करता है। लास्ट में ये लड़की ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की स्ट्रॉबेरी के ऊपर इंस्टेंट दिखा रही है। मतलब अमेजिंग यार।